अस्सलाम वालेकुम। अक्सर वालिदैन सोचते हैं कि चिकन पॉक्स या लकड़ा ककड़ा और मीज़ल या खसरा में बच्चों को नहलाना चाहिए या नहीं चाहिए, और अगर नहलाएं तो इससे बीमारी बढ़ जाती है। अगर आप भी इस बारे में जानना चाहते हैं तो ये वीडियो गौर से सुनें। दिस इज़ मी डॉक्टर उमर फ़ारूक शेख, कंसल्टेंट चाइल्ड स्पेशलिस्ट एंड न्यूरोलॉजिस्ट। खसरा या चिकन पॉक्स में नहलाना बच्चे के लिए सुकून दे राहत का सबब बनता है, जिससे बीमारी से पाक हो जाता है बच्चा, और बच्चे के जिस्म पे होने वाली इरिटेशन से बच्चे को राहत सुकून मिलता है। नहलाना कैसे चाहिए? नंबर 1, बच्चे को नीम गर्म पानी से नहलाना चाहिए, ना पानी ज़्यादा ठंडा हो ना गर्म हो। नंबर 2, बच्चे को साफ सुथरे कपड़े से हल्के से वॉश करना चाहिए। साबुन का कम से कम इस्तेमाल करना चाहिए। अगर साबुन इस्तेमाल करना है तो बेबी सोप या कम केमिकल वाला साबुन इस्तेमाल करना चाहिए, और नहलाने के बाद साफ तौलिए से साफ करना चाहिए, और ढीले ढाले कपड़े पहनने चाहिए, और नहलाने के बाद डॉक्टर की हिदायत के दिए गए ऑइंटमेंट या क्रीम का इस्तेमाल करना चाहिए। किन बातों का ख्याल करना चाहिए? दानों को रगड़ रगड़ के साफ नहीं करना, रगड़ने से निशान पड़ने का खतरा होता है। ज़्यादा देर पानी में नहीं बैठना, और ढीले ढाले कपड़े पहनने हैं। और अगर बच्चे को बुखार ज़्यादा है तो नहलाने की बजाय पानी में कपड़ा भिगो के बच्चे के जिस्म पे लगाया जा सकता है। अपने और अपने बच्चों का खास ख्याल करें। नहलाने से बीमारी बढ़ती नहीं बल्कि बच्चे को सुकून मिलता है। तो आएँ, अपने और अपने बच्चों का ख्याल करें। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह।